हूं अमित और भाई साहब आज हमारे पास में है ये भोपू यानी कि ये हॉर्न। दोस्तों ये जो है इंडिया वाले जो बैंड होते हैं, बैंड बाजा जो बजता है तत्तड़ तत्तड़, उसके साथ में एक बैंड होता है तो उसके अंदर इस तरीके के बहुत सारे भोपू लगे होते हैं गाइज। ये जब बजते हैं तो एक अलग ही तरीके का साउंड देते हैं और इनका काम होता है साउंड को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में यानी कि एक सीधी दिशा के अंदर भेजना। जैसे मैं अगर इधर से बोल रहा हूं तो जो साउंड है वो सारा का सारा उधर जाएगा, इधर पे जो है कम बचेगा और दूर तक जाएगा। हमने सोचा गाइस कि क्यों ना अगर इस चीज को एक एक्सट्रीम लेवल पर कर दिया जाए और बनाया जाए एक ऐसा हॉर्न, एक ऐसा भोपू जो कि वास्तव में बहुत ही बड़ा हो, तो वो कैसा रिस्पॉन्स देगा, उसके अंदर जब कुछ बोला जाएगा या फिर कुछ बजाया जाएगा तो साउंड कैसे जो है ट्रैवल करेगा, कितना दूर तक जाएगा और इतना बड़ा जो भोपू है वो कैसा दिखेगा। तो गाइस प्लान है एक बहुत बड़ा भोपू बनाने का इसके जैसा। गाइस ये जो चीज है कहने में जितना आसान है करने में उतनी ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि इतना बड़ा एक स्ट्रक्चर बना करके, इतना बड़ा फ्रेम बना करके एक ऐसी शेप देना जो है थोड़ा सा मुश्किल है। तो आप लोग वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना, क्योंकि काफी ज्यादा मेहनत होने वाली है। लेकिन गाइस जो चीज बन के आएगी वो कुछ बिल्कुल ही डिफरेंट होगी और मुझे यकीन है कि आपने आज तक ऐसी चीज कभी भी नहीं देखी होगी। तो फटाफट शुरू करते हैं। आप सिर्फ एक काम करना, एक काम करना कि इस वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है गाइस बस वो दबा देना, बाकी सारा काम हम पे छोड़ दो। फटाफट शुरू करते हैं गाइस। दोस्तों हमें जरूरत होगी बड़ा भोपू बनाने के लिए एक स्ट्रक्चर हम लोग बनाएंगे इन लोहे के पाइप से। बड़े बड़े 20-20 फीट की लेंथ है। रख दो यहीं रख दो। तो अब इसकी कटिंग करनी है, वेल्डिंग करनी है, एक फ्रेम बनानी है गाइस, एक स्ट्रक्चर बनानी है और फिर जा करके जो है एक बड़ा सेटअप यहाँ पर तैयार होगा, जिसके लिए गाइस मुझे लगता है कि हमको रात और दिन दोनों मिला करके काम करना पड़ेगा, तभी ये पूरा हो पाएगा। चलो भाई लगते हैं। तो गाइज आज अगले दिन की शाम हो चुकी है और भाई इसी के चक्कर में यार हम लोग लगे हुए ही हैं कंटिन्यूअसली। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि एक दिन में क्या काम हो चुका है। रात में भी किया था, दिन में भी कर रहे थे। यहां पर ये एक स्ट्रक्चर सा आप देख सकते हो, 10 फीट उधर से इसकी ऊंचाई है, ये बन चुका है। और आप लोग देख सकते हो पिरामिड, हाफ पिरामिड, कटा हुआ पिरामिड की जो शेप है वो बन चुकी है। और इधर पे एक दूसरा शेप गाइज तैयार है। ये जो हमारा ऑन होगा उसका बड़ा वाला पार्ट है और बीच में अभी और कनेक्शन बनेगा। ये वाला हिस्सा जो है ना, अब ये इसके अंदर जुड़ेगा, दोनों आपस में जो है लिंक होंगे, तब जाकर के सिर्फ स्ट्रक्चर बनेगी। फिर उसको कवर करना पड़ेगा और कवर करने के बाद में हमको मिलेगा एक कंप्लीट बहुत बड़ा हॉर्न। भाई फाइनली जो पूरा स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर तैयार है। आप लोग देख सकते हो गाइस, अभी जो है सिर्फ और सिर्फ इसका ढांचा बना है। आप लोग देखो, ये जो हमने 25 फीट से भी लंबा एक ढांचा बना दिया। और गाइस देखो यार, ये जो हमने सोचा कि इसको एक दिन में तैयार कर डालेंगे, लेकिन गाइस इसको 4 दिन हो चुके हैं ऑलरेडी पूरा बनाने में, मजबूती देने में। ये स्ट्रक्चर जो है ये काफी बड़ा है, हमने इसको मजबूती भी दी है। तो अब बारी है इसको एक बड़े हॉर्न की शेप देने की। शेप तो दी जा चुकी है, मतलब कि उसके जैसा दिखाने की। तो सबसे पहले जो है इसको उठा करके ले चलते हैं गाइस इसके स्टैंड के ऊपर, जो कि हमने वहां से काफी दूर बना रखा है। यहाँ पर इसको 5 लोग मिल करके उठा सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर ये हमने एक स्टैंड बना रखा है इसके लिए। अभी इसके ऊपर आएगा। तो गाइस फाइनली हमने इस भोपू को इस स्टैंड के ऊपर लगा दिया। और आप लोग देखो भाई साहब, कहां से शुरू है कहां खत्म है, लेकिन अभी सिर्फ ढांचा है, सिर्फ कंकाल है। अब इसको इसके ऊपर की बॉडी देते हैं, इसकी स्किन देते हैं, जिसके लिए हम लोग यूज करेंगे गाइस पॉलिथीन का। और ये बनेगा एक ब्लू कलर का बड़ा सा भोपू। तो इसको लगाएंगे, इसको पूरे को रैप करेंगे ताकि ये बंद हो जाए और जो साउंड है उसको एक दिशा में भेज पाए। फाइनली जो हमारा सबसे बड़ा भोपू है वो तैयार हो चुका है। और माइक मैंने गाइस हाथ में ले रखा है, क्योंकि
यही जो है अब उसको टेस्ट करने वाला है, यही जो है मजा देने वाला है। तो यहां पर सबसे पहले तो आपको दिखाते हैं कि जो सबसे बड़ा भोंपू है, सबसे बड़ा हॉर्न है, वो कैसा दिखता है। तो गाइस यहां पर है सबसे बड़ा भोंपू। देखो कि साइज कितना बड़ा है गाइस, मतलब यार कुछ अलग ही चीज बन के यहां पर आई है ना। एक बार मैं इस माइक को तो रख देता हूं टेस्टिंग पे गाइस, बाद में आएंगे। लेकिन आप ये देखो कि जो साइज है वो कितना बड़ा है भाई। यहां पर अगर मैं खड़ा होता हूं मेरे कंपैरिजन में देखो, क्या बोलूं भाई, कुछ बोलने के लिए ही नहीं है। और इधर से जब हम इसको देखते हैं यार क्या कितना बड़ा लग रहा है। तो भाई वापस से माइक के ऊपर आ चुके हैं। आपको एक बार पूरा सेटअप जो है वो बता देता हूं कि आवाज कैसे आती है। ये जो है ना ये तो सिर्फ ढांचा है, इसका काम है आवाज को एक दिशा में भेजना। इतना बड़ा है तो ऑब्वियसली जो है ये उसको एक साइड में कॉन्सेंट्रेट तो जरूर से करेगा ही, साइज डजंट मैटर। लेकिन बड़े साइज का फायदा गाइस ये है कि यहाँ पर हम एक बड़ा स्पीकर लगा पाए हैं। गाइस देखो ये स्पीकर था जो कि एक 12 इंच का स्पीकर है, इसको हमने इसके अंदर डाल रखा है। यहाँ पर हमने एक एम्पलीफायर लिया है जो कि इसको पावर देगा, इसको चलाएगा। और ये है गाइस एक माइक, हम इसको ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा हॉर्न वगैरह में बजता है चुनाव वगैरह में, जो गाड़ियां वगैरह के ऊपर नहीं लगा देते ऐसा, लेकिन वो इससे काफी छोटा होता है। तो ये वही चीज है, या तो ब्लूटूथ लगा लो या फिर ये माइक है। तो अब करते हैं गाइस इसको टेस्ट। हेलो हेलो हेलो, चेक चेक चेक, हेलो हेलो। अबे बहुत तेज आवाज आ रही है, इतना दूर है। हेलो हेलो, ओहो गाइस जो आवाज है वो बहुत तेज आ रही है, पीछे ही इतना तेज आ रही है तो मुझे लगता है कि आगे तो ये बहुत ही ज्यादा तेज आ रही होगी। ओहो भाई साहब एक बार सोचो कि मैं कहां से अनाउंसमेंट कर रहा हूं गाइस, मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूं एक इतने बड़े भोंपू में, एक सबसे बड़े भोंपू में। एक बार देखो, ओहो जो फील आ रही है ना वो बहुत ही अलग है। जब हम उधर चले जाएंगे जिधर पे इसका यूज है एक्चुअली में, तो जो साउंड है वो कैसा आएगा। ठीक है, एक बंदा इधर आओ और इधर से बोलेंगे, और गाइस मैं जा रहा हूं उधर। अब आपको उधर का व्यू भी दिखा देते हैं, एक बार आ जाओ, चलो। ओहो यार गाइस क्या कितना तगड़ा लग रहा है, कितना बड़ा लग रहा है। चलो कुछ बोलना भाई अब। तो गाइस इस वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और ऐसी मजेदार वीडियो के लिए आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और हम आपके लिए ऐसी धमाकेदार वीडियो लाते रहेंगे। तो क्या बात है, प्लीज 20 मिलियन भी जल्दी से कर दो यार। अरे यार गाइस 20 मिलियन का अनाउंसमेंट हो रहा है इतने बड़े माइक में, भाई साहब जल्दी से कर दो। अब मैं जा रहा हूं, अभी 1 मिनट, चलो। हेलो, ओहो अबे मस्त है यार भाई, बोलो बोलो। अरे आवाज आ रही है मेरी? मुझे कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, सब कुछ जो आवाज है वो एकदम, मेरी आवाज उधर जा रही है तेज, वो इतना धीरे धीरे बोल रहा है लेकिन आवाज तो फिर भी आ रही है। अरे सबको सुनाई दे रहा है, जो धीरे धीरे बोल रहा है वो भी। और यार इतना बड़ा है, सबसे मतलब सबसे जो मेन चीज है ना आवाज, तो यार गाइस देखो डीजे में भी बहुत तेज आ सकती है ना, लेकिन जब हम कोई एक ऐसी चीज बनाते हैं जो दिखने में क्या मस्त दिखती है। अब जो है आप बहुत दूर खड़े गाइस, आई होप कि आपको जो आवाज है वो बढ़िया से आ रही होगी। मुझे उम्मीद है कि मैं भी यहाँ पर आपको हाथ हिलाता हुआ दिख रहा हूँ गाइस। तो गाइस सब लोगों को 16 दिसंबर 2023 को हमारे निवास स्थान पर सादर आमंत्रित किया जाता है। गाइस 30 बोल रहे हैं, 30 थोड़ा जल्दी हो जाएगा, 2040 में मिलते हैं। सब लोगों के लिए बूंदी पूरी रायते की व्यवस्था जरूर से करा दी जाएगी। दोस्तों आप में से कितने लोगों ने कार्टून देखे अपने बचपन में, जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए। और आप लोग कौन सा कार्टून देखते थे, आपका जो सबसे फेवरेट कार्टून है वो मुझे बताइए। और मैं यहाँ पर अपना जो सबसे फेवरेट गाना है गाइस वो गाने वाला हूँ। ठीक है, तो पेश है आपके सामने मेरी सुरीली आवाज
अरे हंसने की बात नहीं है यार। मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर, मेरा गला है बहुत सुरीला। गाइस इसको जो है मेगाफोन बोला जाता है। ये वही है जो कि पुलिस में अनाउंसमेंट वगैरह करने का काम आता है, लेकिन वो बहुत छोटा होता है। अब गाइस अब ऐसे रख करके करने से तो मतलब ही क्या है, इससे बढ़िया तो वही बना देते, डीजे बना देते। यहाँ पर आ जाओ उठाओ इसको गाइस। अब जो है ये चलेगा, मैं तो मशीन उठा लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पर जो सबसे बड़ा भोपू है वो हाथ में उठ चुका है। सुनो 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 भारतवासियों सुनो, आप सबके सामने पेश है दुनिया का सबसे बड़ा हॉर्न, सबसे बड़ा भोपू। लुक जो है वो शानदार है, लाजवाब है। मुझे लगता है कि कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है। और जो भी लोग ये सोच रहे होंगे कि एक जगह रखा था, तो गाइस हमारा काम है कुछ क्रेजी करना। और आप लोग देख ही सकते हो कि भले ही सबसे बड़े ऊपर तार है, टच मत कर देना। और यहाँ पर जो है गाइस बाउंड्री लग रही है। यहाँ पर देखो जो दीवार है वो खड़ी करी जा रही है। और जो ताऊ जी है वो ताऊ जी राम राम। कितना भी दूर से बोल लो, सब कुछ यहाँ पर जो सुनाई दे रहा है। ताऊ जी एक बार इधर आएंगे, हम उधर नहीं आ सकते, इधर आओ एक बार। हाँ जी। ये ऐसा कुछ आपने देखा पहले कभी? पहले हमने तो नहीं देखा। मतलब ये क्या चीज लग रही है आपको, ये क्या हमने बनाया है? ये माइक जैसा लगाया होगा नहीं? वो पुलिस की गाड़ी में होता है, वही है ना। तो भाई ऐसी चीज ना तो ताऊ जी ने पहले कभी नहीं देखी ऐसी, और आप लोगों ने भी नहीं देखी होगी। हमारी कोशिश हमेशा यही रहती है कि कुछ नया बनाया जाए, कुछ ऐसा बनाया जाए जो कि आपने आज तक कभी नहीं देखा हो। दिल की दुआएं ले तू जा तुझको सुखी संसार मिले। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। धड़कन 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 धड़कन। गाइस अगर किसी को ये चाहिए तो नीचे कमेंट्स में बता देना। इसकी जो कीमत है वो रखी गई है, थोड़ी ज्यादा है कीमत। गाइस इसकी कीमत रखी गई है मात्र 150 रुपए। तो भाई साहब यहाँ पर हम वापस रख चुके हैं हमारे स्पीकर को उठा के जैसे कैसे। लेकिन गाइस मुझे भी पहले ये मैंने सोचा ही नहीं था कि ये जो है हिलेगा या चलेगा या मूव करेगा। लेकिन गाइस अब मैं इसको तो बंद कर देता हूँ। और भाई अब जो मेरी आवाज़ है वो बहुत कम हो गई, मुझे लग रहा है मेरी आवाज़ इतनी कम क्यों आ रही है। तो भाई मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था कि ये इस तरीके से मूव भी कर पाएगा, लेकिन सब कुछ यार ऑन दी स्पॉट ही हो जाता। और हमने इसको बनाया तो ऐसे ही था कि एक जगह रखा ही रहेगा, लेकिन अब हम इसको घुमा करके भी टेस्ट कर चुके हैं और इसको हम उठाकर भी कहीं ले जा सकते हैं। बस शर्त यह है कि बिजली की सप्लाई होनी चाहिए वहां पर। तो भाई साहब मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया होगा इसके अंदर। भाई साहब हमको जो है इसको बनाने में पूरा हफ्ता लग चुका है। कल इस पे हमने पॉलिथीन लगाना स्टार्ट किया था, आज उससे भी अगला दिन हो चुका है। इसको बनाने में गाइस 7 दिन जा चुके हैं। भले ये इतना सिंपल दिखे, ये इतना सिंपल नहीं है बनाना। जब बनाने लगते हैं तो इतनी सारी दिक्कतें आती हैं, जो भी है। लेकिन अब आप देखो यार, जो लुक आ रहा है, जो मज़ा आ रहा है ना, उसके सामने वो सारी वर्थ इट है। तो भाई अब आप लोगों का काम बचा है, सिर्फ आप लोगों का काम बचा है इस वीडियो के लिए लाइक का बटन दबाना भाई। क्योंकि देखो आपका लाइक करने से तो कुछ जाता नहीं है, लेकिन गाइज अगर आप लाइक करते हैं तो हम लोग इतना ज़्यादा खुश होते हैं, इतना ज़्यादा खुश होते हैं, इतना ज़्यादा खुश होते हैं, इतना ज़्यादा खुश होते हैं। गाइज आप समझ ही गए होंगे कि हम कितना ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि उससे हमें ये पता चलता है कि आपको वीडियो में मज़ा आया है। और अगर आपको मज़ा आया है तो हम जो मेहनत करते हैं लगता है कि हाँ यार हमारी मेहनत जो है वो काम करी है बस। तो सब लोग लाइक कर देना। और अगर आप ऐसी मज़ेदार वीडियोस देखना चाहते हैं रेगुलरली और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर लो यार, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन दबा लीजिए। जैसे वीडियो डलेगी तुरंत सबसे पहले आपको दिखेगी। ठीक है, ये सब चीज़ें कर लेना, लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड बेल आइकन भाई मेरे कहने पे कर लेना। चलो आज के लिए इतना ही, चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय। लाइक कर दो जल्दी से कर दो, सब्सक्राइब भी कर दो चैनल को। 20 मिलियन नहीं 50 मिलियन जल्दी से कर दो रे, जल्दी से करा दो 50 मिलियन रे, जल्दी से करा दो 50 मिलियन। अरे सो अरे कैमरा मैन नाचने लग गए रे।